कि अच्छा है पपीहे ने नहीं छोड़ा बादलों से पानी मांगना। क्या बात कि अच्छा है पपीहे ने नहीं छोड़ा बादलों से पानी मांगना, बार बार पूछते रहना कि तुम कब बरसोगे मौसम के विपरीत मिजाज के बावजूद भी। क्या बात है, क्या बात। माँ से दूध मांगना भी नहीं भूला कोई नन्ना माँ की तमाम व्यस्तताओं के होते हुए। कि फूलों ने भी कहाँ छोड़ दिया खिलना, कि फूलों ने भी कहाँ छोड़ दिया खिलना, तितलियों ने अटकेलियां करना, माली से पूछना अपनी देखभाल के बारे में। कि गौशाला में बंधे पशु ने भी नहीं छोड़ा रंभाना कि अपने माली को टोकना घास के लिए बार बार। कि सांप ने भी नहीं छोड़ी विष पन की प्रवृत्ति अपने डसने का मिजाज। कि किसी कुत्ते ने भी नहीं तोड़ी वफादारी कभी अपने मालिक से नहीं छोड़ा भौंकना अजनबियों पर। सोचता हूँ इन दिनों फिर आदमी ने क्यों छोड़ दी होगी आदमियत। कि सोचता हूँ कि इन दिनों फिर आदमी ने क्यों छोड़ दी होगी आदमियत अपने होने का होना और सत्ता से प्रश्न पूछा। कुछ दोस्त फूलों की तरह होते हैं जिनके रंग बुलाए नहीं भूलते कभी। वो नदी की तरह भी होते हैं जो हमेशा भीतर ही भीतर बहते रहते हैं निरंतर। मित्रता और प्यार सावन भादो के महीने जैसे भी हैं, बरसात बाहर हो रही होती है और आदमी भीतर ही भीतर भीगता रहता है। कि फिर भी कुछ दोस्त क्यों नहीं बन पाते फूल, नदी या सावन भादो, क्यों ढूंढते रहते हैं वो पुराने किसी हिमखंड से बहते हुए झरने में हीरे के पत्थर। कुछ दोस्त दोस्त होते हुए भी कभी बन ही नहीं पाते दोस्त, जैसे मौसमी झरने कभी नहीं हो पाते नदी। कि कुछ दोस्त दोस्त होते हुए भी कभी बन ही नहीं पाते दोस्त, जैसे मौसमी झरने कभी नहीं हो पाते नदी। दोस्ती और प्यार, दोस्ती और प्यार आभासी दुनिया के खेल नहीं है, व्हाट्सएप या जो भी। कि दोस्ती और प्यार आभासी दुनिया के खेल नहीं है, वो नन्ही बच्ची के विश्वास जैसे हैं जो कागज की नाव नदी में बहाते नदी ही हो जाती है।